फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जिंगल बेल्स। सर्दी के मौसम की शुरुआत होते ही छोटे बच्चों में सर्दी खांसी की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है और पूरी सर्दियां ये बनी रहती है। ऐसे में हर रोज उनको एलोपैथिक दवाइयां देना उनकी सेहत पर बुरा असर डाल सकता है और इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं। इसकी बजाय ऐसी बहुत सी होममेड इफेक्टिव रेमेडीज हैं जिसको आप रेगुलरली इस्तेमाल करके अपने बच्चों का कफ कोल्ड चुटकियों में दूर कर सकते हैं। ऐसी ही एक बहुत ही इफेक्टिव रेमेडी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसको आप इजीली घर पे बना सकते हैं और बिना दवाइयों के बच्चों की सर्दी खांसी और जुकाम की प्रॉब्लम को दूर कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए सबसे पहले एक बर्तन में 1 कप पानी ले लेंगे और पानी को थोड़ा सा गर्म कर लेंगे। अब हम इस पानी में डालेंगे 1 छोटा चम्मच जीरा। फ्रेंड्स, सर्दी के मौसम में ज़्यादातर लोग सर्दी जुकाम से परेशान रहते हैं और जुकाम होने पर सर में दर्द होना, आवाज़ का भारी होना, नाक बहना और हल्का बुखार आना बिल्कुल कॉमन जो इसके लक्षण होते हैं। और इसके लिए हमें कोई भी एलोपैथिक दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है। खास करके छोटे बच्चों को कोई भी एलोपैथिक दवाई देने की ज़रूरत नहीं है। जीरे का इस्तेमाल करने से ना सिर्फ आपका जुकाम दूर होता है बल्कि सर दर्द और बुखार में भी इससे आराम मिलता है। तो छोटे बच्चों के लिए ये बहुत ही बेस्ट रेमेडी, सर्दी जुकाम में बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। अब हम इसमें डालेंगे 8 से 10 काली मिर्च के दाने। काली मिर्च सर्दी जुकाम में बहुत ही जल्दी आराम देती है। गले में दर्द, खराश, नाक बहना और जुकाम में होने वाली सभी परेशानियों से बहुत ही जल्दी इससे आराम मिल जाता है। आप ये छोटे बच्चों को आराम से दे सकते हैं, इससे उनको सर्दी जुकाम में बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। अब हम इसमें डालेंगे 1 डेली गुड़ को आप अच्छे तरीके से पीस करके इसमें डाल दीजिए। गुड़ खास करके सर्दी खांसी में बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसकी तासीर गर्म होती है और इससे शरीर को गर्माहट मिलती है। इसके अलावा इसमें बहुत सारा विटामिन सी होता है जो कि सर्दी खांसी से लड़ने में बहुत ही मदद करता है। इसमें विटामिन और मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं जो कि आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करते हैं और बॉडी का टेम्परेचर को बनाए रखते हैं। इसलिए सर्दी खांसी में गुड़ देना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। अब इस काढ़े को हम 7 से 8 मिनट तक पकाएंगे बिल्कुल लो फ्लेम पर, और जब ये इस तरह से क्वांटिटी में आधा रह जाएगा तो हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब इसको आप किसी छन्नी की मदद से छान लीजिए और ये काढ़ा हमारा बनकर तैयार हो गया है। इसको आप ठंडा कर लीजिए और अब मैं आपको बता देती हूँ आपको बच्चे को ये किस तरह से देना है। अगर आपका बच्चा 2 साल से छोटी उम्र का है तो उसको दिन में 2 बार आप ये 1-1 चम्मच दे सकते हैं, और अगर आपका बच्चा 2 साल से ज़्यादा उम्र का है तो दिन में 3 बार इसे 1-1 चम्मच दीजिए। 1 से 2 दिनों के अंदर ही उसको सर्दी खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। बहुत ही आराम से और बहुत ही जल्दी बना सकते हैं और 2 से 3 दिन तक आप इसको बिना फ्रिज के स्टोर करके रख सकते हैं। और अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो इसको 1 हफ्ते तक आप स्टोर करके रख सकते हो। पर ध्यान रखिए कि जब भी बच्चे को पिलाना हो फ्रिज से थोड़ी देर पहले निकाल कर रखें और फिर बच्चे को पिलाएं। 2 से 3 दिन के अंदर ही आपके बच्चे को सर्दी, खांसी, बुखार और जुकाम में आराम आ जाएगा। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो और 3 दिन के बाद भी खत्म ना हो तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी होगी और आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मैं फिर से आपसे न्यू वीडियो के साथ मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।